हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे चैनल पर एक और बार। तो आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ गुपचुप की रेसिपी। तो आइए हमारे साथ शुरुआत करते हैं सबसे पहले इमली के पानी से। तो देखिए हमने पाव भर इमली लिया है, उसको पानी में अच्छे से मिला दे रहे हैं। ठीक है, तो इसके बाद इसमें और कुछ चीज मिलाएंगे तो आपको वीडियो में आगे दिखाते हैं। फिलहाल इसको पानी को पहले बढ़िया से मिला लेते हैं। तो यहाँ पर चिक्कू है जो मसाला कूट रहा है, जिसमें जीरा है, गोलकी है, ये चोखा में डलाएगा। यहाँ पर चोखा के लिए आलू तैयार हो रहा है। यहाँ पर ऑलमोस्ट ये इमली का पानी भी रेडी हो चुका है। तो इसके बाद अब हम लोग इमली का पानी का प्रोसेस दिखाते हैं, इसमें क्या क्या डालते हैं। पानी में हमने लाल मिर्च मिला दिया है, ये जलजीरा है, जलजीरा मिला दिया है, और इसमें था मिर्च आदि का पेस्ट था, ये हमने इसमें मिला दिया है। इसको अब मिक्स करते हैं। इसमें थोड़ा सा प्याज डालेंगे। देखिए प्याज यहाँ पे छिला रहा है, बाकी मर मसाला सब डला गया है। हमारा आलू भी तैयार हो चुका है, आलू छीलना है। अब ये देखिए प्याज छिल रहा है। तो बस पानी तैयार होने वाला है। अब गुपचुप छानेंगे, चोखा बनाते हैं, मस्त एकदम खाएंगे। यहाँ पर प्याज काट रहे हैं गाइस, बहुत रोना आ रहा है, फट गई है। तो देखिए पानी में हम लोगों ने बर्फ मिलाया है, दिखाओ रे, ताकि गर्मी में जो है, इस भीषण गर्मी में ठंडा ठंडा गुपचुप के पानी का आनंद ले सके। अब इसको बढ़िया से सेक करते हैं। इधर देखिए हमारा चोखा भी तैयार होने वाला है। चोखा आलू हो गया है, चोखा बस रेडी होने वाला है। इसको बढ़िया से मिक्सी में मिक्स करते हैं। पानी हो गया है, बहुत खट्टा है, में और पानी मिलाएंगे, स्वाद अनुसार अपने मिलाते जाएं। और ये हो गया है, ठीक है। मिर्चाई मिर्च वगैरह मिलाते हैं। तो यहाँ पर आलू छिला रहा है गाइस, देख रहे हैं आलू बहुत गर्म है, छिलने में प्रॉब्लम हो रहा है, लेकिन फिर भी छीलते हैं हम लोग। चोखा पानी हम लोग का रेडी हो गया है, बस चोखा होने ही वाला है। बहुत गर्म है, फिलहाल चोखा छीलते हैं हम लोग। तो यहाँ पर देख सकते हैं गुपचुप छना रहा है। बहुत मेहनत है गुपचुप छानने में, गर्मी बहुत ज्यादा लग रहा है गाइस। अभी पता लग रहा है मम्मी लोग को कितना कष्ट होता होगा किचन में। हम लोग तो बस फरमाइश कर देते हैं। यहाँ हालत खराब हो रहा है पसीना से, बहुत गर्मी है। बस हमारा गुपचुप ऑलमोस्ट होने ही वाला है। बस थोड़ा सा आधा केजी गुपचुप है, छान लेते हैं, उसके बाद हम लोग गुपचुप का कंपटीशन करने वाले हैं। हमारा गोलगप्पा यहाँ पे रेडी हो चुका है, देख सकते हैं। गोलगप्पा, पानी, चोखा बहुत ही टेस्टी लग रहा है। टेस्टी लग रहा है ना? हम बनाए इसलिए नहीं कर रहे हैं, सब बच्चा कह रहा है टेस्टी लग रहा है। हाँ टेस्टी लग रहा है चिकू जी। हाँ भैया लग रहा है। सूर्य कुमार अभी नहा रहा है। खाते हैं अब गुपचुप, रहा नहीं जा रहा है।